Today we are going to start our next chapter, Traders, Kings and Pilgrims. So let's start the chapter. In the previous chapter, we have read about the Nadin Black Polished Ware, NBPW. This fine pottery, especially bowls and plates, were found from the several archaeologist sites throughout the subcontinent. It means it is found by the archaeologist. Then the question arises that how the people find and how the archaeologists find these things and how these things reach at these places. Maybe some traders may have carried them from place to place to sell them. Traders sell those things which is famous. South India was famous for its gold and spices, especially pepper, and also the precious stones, and pepper is known as black gold. Traders carries this thing in ship across the sea. That's why this is the reason many of the gold coins of Rome found in South India. This is the reason why archaeologists find several things लाइक रोम के कॉइन्स, जो गोल्ड कॉइन्स थे रोम के, वो साउथ इंडिया में पाए गए. बिकॉज जो भी सामान यहाँ से जो लेंगे तो उसके बदले उनको तो कुछ पे करना पड़ेगा. उस टाइम उन्होंने मे बी वो गोल्ड कॉइन्स पे किए होंगे. इसकी वजह से ट्रेडर्स ने एक्सप्लोर किए नए नए सी रूट्स, एंड वो कोस्ट को सारे फॉलो करते थे. अरेबियन सी एंड बे ऑफ बंगाल, जहाँ पे सेलर विंड का भी फ़ायदा उठाते थे, मानसून विंड का, ताकि वो सी जल्दी क्रॉस कर सके. इफ द सेलर वांट टू क्रॉस द ईस्ट अफ्रीका एंड अरेबिया, दे चूज द सेल विद द साउथ वेस्ट मानसून, एंड स्टडी शिप्स हैड टू बी बिल्ड फॉर दीज लॉन्ग जर्नी. नाउ हेयर इज अ पोएम अबाउट ट्रेड. वी कैन फाइंड एविडेंस ऑफ ट्रेड इन द संगम पोएम्स. हेयर इज वन विच डिस्क्राइब द गुड्स ब्रॉथ इन द पुहार एंड इम्पॉर्टेंट पोर्ट द सी कोस्ट. हेयर ब्रॉथ स्विफ्ट प्रांसिंग हॉर्स बाई सी एंड शिप्स, bales of black pepper in cart, gem and gold born in Himalaya, sandalwood born in the western hills, the pearl of the southern sea and the coral from the eastern ocean, the yield of Ganga and the crop from the Kaveri, foodstuff from Sri Lanka, pottery from Myanmar and the other rare and rich import. New kingdoms along the coast. The southern half of the subcontinent is marked by a long coastal line and with hills, plateau and river valley. Among the river valley, that of the Kaveri is the most fertile. Chief and kings who control the river valley and the coast become rich and powerful. Some poems mention Muvend. This is a Tamil word meaning three chiefs, used for the head of three ruling families, the Cholas, Cheras and Pandyas. Became powerful in South India around 23 years ago. जो भी चीफ या किंग कोस्टल लाइन एरिया पे कंट्रोल करते थे या रिवर वैली पे कंट्रोल जिनका होता था, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल और रिच बनते जाते थे. संगम पोएम में एक वर्ड मेंशन है मुवेंद्र, ये एक तमिल वर्ड है. ये तीन रूलिंग फैमिली के हेड को मेंशन किया जाता था, चोलास, चेराज एंड पांड्याज. इट इज़ ऑल्सो मेंशन इन मूवी काश्मीरा 2. 2300 ईयर्स अगो दे बिकेम मोर पावरफुल, एंड जो चीफ थे उनके पास दो पावरफुल सेंटर होता था. First one is Puhar and the another one is Kaveri Pattinam, and the port of the Chola and the Madurai, the capital of the Pandyas. The chief didn't collect the regular taxes. Instead, they demand and receive gift from the people. They also went on military expedition and the collect tribute from the neighboring areas. They kept some of the wealth and distribute rest among the their supporters, including the members of their family, soldiers, poets. जो chief थे उस time में, वो regular tax collect नहीं करते थे, वो उसके बदले gifts जो लोगों से receive कर लिया करते थे, and जो भी उनके पास पैसे, जो भी collection आते थे, वो तो आसपास के जो neighboring area वहाँ से भी collect करते थे, and जितनी भी wealth आती थी वो तो खुद रखते थे, and बाकी जो था वो distribute कर देते थे अपने supporters को, अपने फैमिली मेम्बर्स, सोल्जर्स एंड जो भी पोएट्स थे उन लोगों को. बहुत सारी पोएम्स जो बहुत सारे पोएट्स ने लिखी, ये सारी चीज़ें एक जगह मेंशन है संगम में. और इसके बदले चीफ्स उनको रिवॉर्ड करते थे, प्रीसेस स्टोन, गोल्ड, हॉर्सेस एंड ये सारी चीज़ें उनको एज अ रिवॉर्ड दी जाती थी. अराउंड 200 ईयर्स लेटर अ डायनेस्टी नोन एज सतवाहनास बिकेम मोर पावरफुल इन द वेस्टर्न इंडिया. मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर ऑफ द सतवाहनास वॉज गौतमीपुत्र श्री सतकामी. We known about him from an inscription composed on behalf of his mother, Gautami Balasari. जो भी ruler थे सतवाहनास के, उनको as a lord of दक्षिणपथ माना जाता था, वो रूट जो कि लीड करता था साउथ को, एंड वो भेजते थे अपनी आर्मी को ईस्टर्न, वेस्टर्न एंड सदर्न कोस्ट पे टू कंट्रोल ऑन इट, बिकॉज कंट्रोल करने के बाद वो ज़्यादा पावरफुल बने. नाउ द स्टोरी ऑफ सिल्क रूट. बिकॉज सिल्क बहुत ज़्यादा ग्लॉसी होता था और उसका
टेक्सचर बहुत ज़्यादा स्मूथ होता था, इस वजह से वो फैब्रिक बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल बन गया। सिल्क वॉर्म के ककून को पहले अलग किया जाता था, देन थ्रेड में कन्वर्ट किया जाता था, एंड देन उससे क्लॉथ्स बुने जाते थे। सिल्क सबसे पहले इन्वेंट हुआ चाइना में अराउंड 7000 ईयर्स अगो, और उसकी जो भी टेक्निक थी वो सारे प्रोसेस को उन लोगों ने ना बहुत लंबे टाइम तक सीक्रेट रखा। जो भी लोग चाइना से निकलते थे अलग अलग लैंड पे जाने के लिए, तो वो हॉर्स के बैक पे, कैमल्स पे सिल्क कैरी करते थे, और वो जो रूट था जहाँ से लोग क्रॉस करते थे वो एज अ सिल्क रूट के नाम से जाना जाने लगा। चाइनीज रूलर गिफ्ट एज अ गिफ्ट देते थे सिल्क को ईरान एंड वेस्ट एशिया के रूलर को। इसकी वजह से सारे एशिया में जो था ये सिल्क के बारे में चर्चा फैल गया, एंड देन अबाउट 2000 years ago, wearing of silk became in fashion among the ruler and rich people in Rome. बहुत ज़्यादा expensive भी था, और इसको चाइना से ख़रीद के लाना पड़ता था dangerous road से, जो mountains and desert से होकर के गुजरता था। इस road पे demand जितने सारे traders pass करते थे उनसे ना payments demand की जाती थी, तभी उनको pass करने दिया जाता था। और कुछ कुछ kings जो थे वो large area, large portion पे try करते थे control करने का, ताकि उनको tax मिले और उनको ज़्यादा benefit हो। जितने सारे traders थे वो लोग as gift भी उनको दिया करते थे travel उस route से जाने के लिए, और जो भी उनको gift देते थे या टैक्स देते थे उसके बदले किंग उनकी प्रोटेक्शन करता था उस इलाकों में जहाँ पे रॉबरी बहुत ज़्यादा होती थी। द बेस्ट नोन ऑफ द रूलर हु कंट्रोल द सिल्क रूट वेयर द कुशना हु रूल्ड ओवर सेंट्रल एशिया नॉर्थ वेस्ट इंडिया अराउंड 2000 ईयर्स अगो। देर आर टू मेजर सेंटर ऑफ पावर वेयर द पिशावर एंड द मथुरा टक्सीला वॉज ऑल्सो इंक्लूडेड इन देयर किंगडम। एंड ड्यूरिंग देयर रूलिंग टाइम अ ब्रांच ऑफ सिल्क रूट एक्सटेंडेड फ्रॉम द सेंट्रल एशिया डाउन टू द सी पोर्ट एंड द माउथ ऑफ द रिवर इन दिस फ्रॉम वेयर सिल्क वॉज शिप्ड वेस्टवर्ड टू द रोमन एम्पायर। द कुशनाज वेयर अमंगस्ट द अर्लीस्ट रूलर ऑफ द सब कॉन्टिनेंट टू इशू गोल्ड कॉइन्स एंड दीज वेयर यूज बाई ट्रेडर अलॉन्ग द सिल्क रूट। Now the spread of Buddhism, the most famous Kushna ruler was Kanishka, who ruled around 1900 years ago. He organized a Buddhist council where a scholar met and discussed important matter. Kushna dynasty के सबसे famous ruler Kanishk थे उस time में, जिन्होंने 19 years ago मीन 1900 साल पहले rule किया था। उन्होंने Buddhist council एक organized की जहाँ पर सारे scholars मिलते थे and important matters पर वो लोग discussion करते थे। एक poet थे जिन्होंने biography बुद्धा के ऊपर लिखी थी, एंड उनका नाम था अश्वघोषा। अश्वघोषा और जितने सारे बुद्धिस्ट से थे अब उन्होंने संस्कृत में इन सारी चीज़ों को लिखना स्टार्ट कर दिया। A new form of Buddhism known as Mahayana Buddhism now developed. This had two distinct features. Earlier, the Buddha's presence was shown in the sculpture by using certain signs. For instance, his arrangement of alignment was shown by the sculpture. Now, the statues of Buddha were made. Many of these were made in Mathura, while others were made in Taxila. The second change was belief in Buddhoitsav. These were supposed to be person who had attained alignment. Once they attained alignment, they could live in complete isolation and meditate in peace. And after all this, Buddhoitsav become very popular and spread throughout the Central Asia, China, and later to the Korea and Japan. बुद्धिस्ट ऑल्सो स्प्रेड हुआ वेस्टर्न एंड सदर्न इंडिया में, जहाँ पे बहुत सारे केव्स में हॉलो करके हिल्स में ऐसी जगह बनाई गई जहाँ पे मॉन्क्स रह सके। कुछ कुछ तो ट्रेडर्स ने बनवाए, और कुछ किंग एंड क्वीन के ऑर्डर पे बने, एंड कुछ मर्चेंट्स एंड फार्मर्स की वजह से बने, उन्होंने बनाए। एंड दीज वेयर ऑफन लोकेटेड नियर पासेज थ्रू दी वेस्टर्न घाट। Traders probably halted in these caves, monasteries during their travels. It means traders रुका करते थे ये सारे caves and monastery के आसपास के में जब वो लोग travel करते थे। Buddhism south east towards Sri Lanka, Myanmar, Thailand और South Asia के बहुत सारे part में फैलता गया, और Buddhist इसकी वजह से बहुत ज़्यादा famous and popular हो गया हर एक area में। Pilgrims are men and women who undertake journey to the holy places in order to offer worship. Pilgrims ऐसे men and women को कहा जाता था जो journey पे जाते थे holy places पे में worship offer करने के लिए। Pilgrims में से सबसे best जो pilgrims थे वो Faxin, जो कि China से आए थे about 1600 years ago, and then after Xuanzang, जो कि 14 years ago आए थे, and then
आइक्विंग जो कि सोनजैंग के 50 ईयर्स के बाद आए थे. ये लोग यहाँ आए एंड बुद्धिस्ट की मोनेस्ट्री जो फेमस मोनेस्ट्रीज के बारे में हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा है उन सब के बारे में एक डिटेल अकाउंट सब उन लोगों ने कलेक्ट किए. जितने सारे रास्ते थे डेंजरस उन सब चीज़ों के बारे में या स्टोरी दी गई है फाक्सिन की जो चाइना रिटर्न कैसे किए उनकी जर्नी क्या थी. तो जो मर्चेंट लोगों के साथ ही उन्होंने ट्रैवल किया था तो 2 दिन के ट्रैवलिंग के बाद ही वो स्ट्रॉम में फंस गए और सारे जो लोग थे मर्चेंट जो भी थे सब ने अपनी सारी चीज़ें शिप से नीचे फेंकना स्टार्ट की ताकि शिप सिंक ना कर जाए. फाक्सिन ने भी अपना सारा पर्सनल सामान फेंक दिया बट जो स्टैचू था बुद्धा के पास एंड जो बुक थी उन्होंने उस चीज़ को नहीं फेंका और फाइनली 13 दिन के बाद वो स्ट्रॉम रुक गया. देन ही डिस्क्राइब द सी इटसेल्फ इज़ बाउंडलेस इन एक्सटेंट इट इज़ इम्पॉसिबल टू नो ईस्ट और वेस्ट एक्सेप्ट बाय ऑब्जर्विंग द सन मून स्टार इन देयर मोशन. इफ इट इज़ डार्क रेनी वेदर द ओनली प्लान इज़ टू स्टीयर बाय विंड. It took him more than 90 days to reach Java, where he halted for 5 months before boarding another merchant ship to took him to China. And इनको 90 दिन लग गए जावा पहुँचने में. उसके बाद वो 5 months रुके then after merchant जो next ship थी उसके लिए China ताकि जा सके उसका उन्होंने wait किया. इसी तरह यहाँ पे स्ट्रॉन्जैंग की भी स्टोरी है कि उन्होंने लैंड का रूट लिया था चाइना जाने के लिए नॉर्थ वेस्ट जो कि हमारे सेंट्रल एशिया से होकर के गुजरता है. उन्होंने अपने साथ बुद्धा के स्टैचू जो कि गोल्ड सिल्वर और सैंडलवुड के बने हुए थे और 600 मैन्युस्क्रिप्ट वो लेकर के गए थे 20 हॉर्सेस पे जिनमें से 50 मैन्युस्क्रिप्ट उनकी गुम गई थी. आफ्टर डैट उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी सारी मैन्युस्क्रिप्ट को संस्कृत से चाइनीज़ में बदलने में लगा दी. Now the story of Nalanda, a unique center of Buddhist learning. Xuanzang and जितने सारे pilgrims थे वो यहाँ study करने के लिए नालंदा में आते थे. नालंदा बिहार की बहुत famous monastery है Buddhist monastery है और उन्होंने इस तरीके से इन सारी चीज़ों को describe किया कि जो भी men वो highest ability and बहुत ज़्यादा talented थे वो सारे. वो लोग जितने सारे मॉनेस्ट्री के रूल थे वो स्ट्रिक्टली उन सब चीज़ों को फॉलो करते थे. वो लोग डिस्कशन करते थे जो यंग वन है वो ओल्ड के साथ और म्यूचुअली मीन्स वो लोग म्यूचुअली इस चीज़ को डिस्कस करते थे और अलग अलग जगह से अलग अलग लोग आते थे तो गेट कीपर उनसे ना कुछ सवाल डिफ़िकल्ट सवाल पूछते थे जिनमें से अगर उन्होंने 7 to 8 अगर आंसर सही कर दिए 10 में से तभी वो एबल होते थे कि उस यूनिवर्स उसमें आ सके. द बिगिनिंग ऑफ भक्ति दिस वॉज ऑल्सो द टाइम वेन वर्शिप सर्टेन डायटीज विच बिकम अ सेंट्रल फीचर ऑफ लेटर हिंदुइज्म गेन इन इम्पॉर्टेंस. दीज डायटीज इंक्लूडेड शिवा विष्णु एंड द गॉडेस सच एज दुर्गा. दीज डायटीज वेयर वर्शिप थ्रू भक्ति एंड आइडिया डैट बिकेम वेरी पॉपुलर एट दैट टाइम. भक्ति इज जनरली अंडरस्टूड अ पर्सन्स डिवोशन टू हिज और हर चूजन डायटी. भक्ति की शुरुआत लोगों ने इस चीज़ को इम्पोर्टेंस दिया हिंदुइज्म में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई. लोग शिवा विष्णु एंड गॉडेस जो कि हमारी दुर्गा गॉडेस है उनकी पूजा करना स्टार्ट कर दिया था उन लोगों ने एंड वो उस टाइम में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया. भक्ति में ऐसा कुछ नहीं था कि आप रिच हो पुअर हो तो आप नहीं कर सकते हो. एग्जैक्ट अगर आप रिच हो तब भी कर सकते हो आप पुअर हो किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हो आप भक्ति कर सकते हो. इट मीन्स आप वर्शिप कर सकते हो. और ये जो भक्ति वर्ड है ये प्रेजेंट है भगवत गीता से आया हुआ है जो कि हिंदूज की एक बुक है कि महाभारत में भी इंक्लूडेड है मीन्स उस चैप्टर में भी चैप्टर नंबर 11 है ये उसमें है. इन दिस कृष्णा द गॉड आस्क अर्जुन हिज डिवोटी एंड फ्रेंड द अबॉन्डन ऑल धर्म एंड टेक रिफ्यूज इन हिम एज ओनली ही कैन सेट अर्जुन फ्री फ्रॉम एवरी इविल. दिस फॉर्म ऑफ वर्शिप ग्रेजुअली स्प्रेड टू डिफरेंट पार्ट ऑफ द कंट्री. दोज हु फॉलोड द सिस्टम ऑफ भक्ति साइज डिवोशन एंड इंडिविजुअल वर्शिप ऑफ अ गॉड एंड गॉडेस रेदर देन द परफॉर्मेंस और इलेबोरेट सेक्रीफाइजेस अकॉर्डिंग टू द सिस्टम ऑफ बिलीफ. इफ A devotee worship the chosen deity with a pure heart, the deity will appear in the form of in which he or she may desire. So the deity could be thought of as human being, lion, tree or any other form. Once this idea gain acceptance, artist made beautiful image of these deities.
Here is the word bhakti. Bhakti comes from Sanskrit term bhaj, meaning to divide and share. This suggests an intimate two-way relationship between the deity and the devotee. Bhakti is directed towards the Bhagavat, which is often translated as God, but also means ones who possess and share bhaga, literally good fortune or bills. The devotee known as bhakta or the bhagavata share his or her chosen deity's bhaga. Here is also a poem by a bhakta. Most bhakti literature tells us that riches, learning and high status do not automatically ensure a close relationship with the deity. This is a part of poem composed in Tamil by Appar, a devotee of Shiva who lived about 1400 years ago. Appar was a villala, the leper with rotting limbs, the man who is regarded as low by the Brahmin, even the scavenger. Even these men, if they are servant, that is devotee, of him who shelters the Ganga in his long hair, that is Shiva, I worship them. They are gods to me. A Hindu. The word Hindu, like the term India, is derived from the river Indus. It was used by Arab and Iranians to refer the people who lived to the east of the river and their cultural practice, including the religious belief. Now, this chapter is all about the traders, kings, pilgrims, means jo log merchants jo the, kings jo the, jo log pilgrims the, means jo worship karte the, एंड जो सिचुएशंस आई या जो भी लोग कैसे वहाँ पे रहे, लोगों ने कैसे डेवलप्ड किया, किंग्स अपने फ़ायदे के लिए वहाँ पे क्या करते थे, रस्तों पे चीज़ें कैसे डेवलप हुई, यहाँ से ये भी पता चलता है कि सिल्क कैसे डेवलप हुआ एंड बुद्धिज़्म कैसे आगे बढ़ा, हिंदुइज़्म कैसे आगे बढ़ा, जितने सारे पिलग्रिम्स थे इम्पॉर्टेंट उनके बारे में हम लोगों ने जाना, उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने कितनी इम्पोर्टेंस दी बुद्धा को। एंड हम लोगों ने नालंदा जो कि बिहार में है उसके बारे में जाना। बिहार पहले बहुत ज़्यादा ही फेमस था बिकॉज यहाँ बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज थे। होप दिस वीडियो इज़ हेल्पफुल फॉर यू। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।